अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जी, आदमी तो सब बैठी होंगे। अच्छा यार छाते अज आया था रोला रख के। तो कल मुंडा आया तो कहना चार बैठे सन छत्तर से सॉरी खंबे ते अज मैं उपर आया तो वेख्या तीन बैठे ने, वो दो पड़ली साइड ते ने, एक अगे बैठा है। ठीक है, आपने कबूतर लगता छड़ने शुरू कर ले ने। तो कई बंदे गुलियां छड़ छड़ते हैं कबूतर, साढ़ा भी पर्दा रोड़ ने अल्लाह खैर करे। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम।